बरमुंडा की गलियों में एक नाम गूंजता था, रेस्टार। उसका नाम सुनकर बड़े बड़े माफिया की रगों में खून जम जाता था। ना कोई गैंग, ना कोई आर्मी, फिर भी अकेला ही पूरे माफिया वर्ल्ड को झुकाने की ताकत रखता था। लेकिन दुनिया जिसे कातिल समझती थी, असल में उसके दिल में सिर्फ एक दर्द छुपा था। वो दर्द था कीर्ति। कीर्ति उसका बचपन का प्यार। दुनिया के लिए रेस्टर खून और बारूद का खेल था, पर कीर्ति के लिए वो एक मासूम बच्चा था जिसने सिर्फ मोहब्बत की थी। एक दिन रेस्टार को इंडिया से बाहर जाना पड़ा। जैसे ही उसकी परछाई इस धरती से हटी, उसका सबसे खतरनाक दुश्मन ब्लैक डेंजर जाग उठा। जो अब तक उसके सामने चूहे की तरह दबा रहता था, अब शेर बन चुका था। उसने रेस्टार के गोदाम जला दिए, उसके आदमी काट डाले गए और जो बचे उन्होंने डर के मारे उसका साथ छोड़ दिया। लेकिन सबसे बड़ा वार तब हुआ जब ब्लैक डेंजर ने कीर्ति को अगवा कर लिया। उसे लोहे की जंजीरों से बांधकर एक पुराने कारखाने में कैद कर दिया। रेस्टार का एक ही भरोसेमंद दोस्त था, ज्ञान भाई। ज्ञान भाई ने अपनी जान दांव पर लगाकर कीर्ति को बचाने की कोशिश की, लेकिन ब्लैक डेंजर के गुंडों ने उसे चारों तरफ से घेर लिया। गोलियों की बौछार हुई और ज्ञान भाई जमीन पर गिर पड़े। 2 दिन बाद आसमान में एक हेलीकॉप्टर उतरा। उसमें बैठा था रेस्टार। चेहरे पर कोई मुस्कान नहीं, आंखों में सिर्फ लावा। हाथ में उसकी नई ताकत थी, शैडो ब्लास्टर, एक ऐसा हथियार जो पल भर में भीड़ को खामोश कर सकता था। रेस्टार जैसे ही कारखाने में दाखिल हुआ, अंधेरा और बारूद की गंध फैली हुई थी। ब्लैक डेंजर कुर्सी पर बैठा हंस रहा था। आ ही गया तू मौत को गले लगाने? ब्लैक डेंजर गरजा। रेस्टार की आंखों में खून उतर आया। उसने कहा तो आखिरकार उसका सामना ब्लैक डेंजर से हुआ। दोनों आमने सामने खड़े थे। रेस्टर ने कहा अब तेरे को कोई भी ताकत नहीं बचा सकती। और फिर शुरू हुआ युद्ध। दोनों की तलवारें आपस में टकराई, जमीन आसमान हिलने लगी। देखते देखते रेस्टार ब्लैक डेंजर को मार दिया। रेस्टर ने कीर्ति की जंजीरें तोड़ दी। कीर्ति कांपते हुए उसके गले लग गई। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे, लेकिन रेस्टार की आंखें सुनी थी, क्योंकि इस जंग में उसने सिर्फ दुश्मन नहीं, अपना सबसे करीबी दोस्त ज्ञान भाई भी खो दिया था। रेस्टार की आंखों से आंसू की एक बूंद गिरी। उसने आसमान की तरफ देखा और कहा, ये जीत तेरे नाम है ज्ञान भाई।